नमस्ते, वेलकम, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका अपनी किचन में। चलिए गिलोय का जूस बनाते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए गिलोय। ये मैंने छत पर लगा रखा है। ये देखिए बिल्कुल फ्रेश है। थोड़ा सा ऊपर से इसको जब छिलका निकाल लेंगे। ये देखिए ऐसे जो है छिलका निकाल लेते हैं। छोटे छोटे टुकड़े करके। ये देखिए बिल्कुल फ्रेश है। ये देखिए इसलिए ये जल्दी से कट रहा है। चलिए इसको भी थोड़ा छील लेते हैं। छोटे छोटे 4 टुकड़े ले लेंगे ऐसे। गिलोय बुखार के लिए बहुत अच्छी है, मोटापे के लिए ठीक है, जोड़ों में दर्द है तो आप गिलोय का जूस जरूर पिएं। चलिए ऐसे ही हम लोग जो है मिक्सर जार में डाल देते हैं। बिल्कुल हमें चाहिए वाटर, हल्का गुनगुना पानी है, आधा गिलास। चलिए इसको भी कर लेते हैं। चलिए देखिए पीस लेते हैं, हम लोग जूस बनाएंगे। चलिए देखिए जूस बन के तैयार है। छान लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप इसको बॉयल करके ही पी सकते हैं, ऐसे भी पी सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया जूस बन गया है, गिलोय का जूस। अगर है जोड़ों में दर्द तो आप इसे ज़रूर पिएं। चलिए निकाल लेते हैं। ऊपर का ये जो हटा देते हैं, इसके ऊपर जो चलिए ये देखिए बिल्कुल फ्रेश। ये देखिए जूस बन के तैयार है। सुबह सुबह आप खाली पेट पिए, बस इतना ही पीना है, हमें ज़्यादा नहीं। तो चलिए अभी बनाते हैं आंवले का जूस। 3 आंवला चाहिए हमें। आंवले को अच्छे से काट लेंगे छोटे छोटे टुकड़े। सबसे पहले आंवले को अच्छे से धो लें। ये देखिए ऐसे जो इसके हम लोग पीस निकाल लेंगे। इसको भी हम लोग मिक्सर में पीस लेंगे। आंवला जूस आँखों के लिए बहुत अच्छा है, विटामिन सी से भरपूर। चलिए ऐसे ही है जो आंवला जो सारा काट लेते हैं। चलिए ये देखिए आंवला काट लिया मैंने। 1 कप पानी, चलिए आंवले को पीस लेते हैं। चलिए देखिए आंवले का जूस बन के तैयार है। चलिए इसे भी छान लेते हैं। सुबह सुबह खाली पेट इसे ज़रूर लें, बहुत ही बढ़िया बना। देखिए ये देखिए बिल्कुल फ्रेश आंवले का जूस बन के तैयार है और गिलोय का भी।
तो इसको आप खाली पेट ज़रूर लें सुबह। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू।